नमस्ते फ्रेंड्स। दादी माँ के बेहतरीन घरेलू नुस्खे जो खांसी को तुरंत दूर करने में बहुत असरदार माने जाते हैं। अगर आपकी खांसी बार बार हो रही है या सूखी खांसी रात को चैन नहीं लेने दे रहा है तो आज मैं लेकर आई हूँ दादी माँ के कुछ ऐसे नुस्खे जो खांसी को जड़ से खत्म कर देंगे। चलिए जानते हैं आसान लेकिन असरदार घरेलू उपाय। वीडियो को अंत तक जरूर देखें अच्छे फायदे के लिए। नंबर 1, शहद और अदरक का रस। 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 बार लें। ये गले को आराम देता और खांसी रोकता है। नंबर 2, तुलसी और काली मिर्च की चाय। कुछ तुलसी की पत्तियां, 1 चुटकी काली मिर्च और थोड़ा अदरक उबाल कर पिए। ये ठंडी खांसी में तुरंत राहत देता है। नंबर 3, गुनगुना पानी पीते रहें। दिन भर थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी पिए। इससे गला साफ रहता है और बलगम ढीला होता है। नंबर 4, हल्दी वाला दूध। सोने से पहले गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिए। सूखी खांसी में बहुत ही फायदेमंद इसे माना जाता है। नंबर 5, मुलेठी चबाएं। मुलेठी की जड़ चबाने से गले में ठंडक और खांसी में राहत मिलती है। नंबर 6, अजवाइन का भाप ले। पानी में अजवाइन डालकर भाप ले। इससे बंद नाक और गले की सूजन में आराम मिलती है। नंबर 7, अगर आपको ज़्यादा खांसी है तो प्याज का रस और शहद। 1 चम्मच प्याज का रस लें और उसमें थोड़ा शहद मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ठीक होती है। नंबर 8, लौंग का सेवन करें। लौंग को तवे पर हल्का भूनकर मुंह में रखें। इसका तेल गले को आराम देता है। नंबर 9, गिलोय का काढ़ा। गिलोय की डंडी, तुलसी और अदरक मिलाकर उबालें। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है और खांसी कम करता है। नंबर 10, दालचीनी वाला पानी। 1 कप पानी में थोड़ा दालचीनी उबालकर पिएं। इससे गला शांत होता है और खांसी में बहुत हद तक राहत मिलती है। नंबर 11, नींबू और शहद का मिश्रण। आधा नींबू का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर ले। सूखी खांसी में इससे बहुत आराम मिलेगा। नंबर 12, नमक के पानी के गरारे करें। गुनगुने पानी में थोड़ा नमक डालकर दिन में 2 से 4 बार गरारा करें। गले की खुजली खत्म होती है यह प्रक्रिया करने से। नंबर 13, इलायची चबाएं। इलायची चबाने से गले की जलन और खांसी दोनों में राहत मिलती है। नंबर 14, लहसुन और घी का मिश्रण। लहसुन और घी का मिश्रण गले के लिए बहुत फायदेमंद होता है। लहसुन को घी में भूनकर खाएं। ये अंदरूनी सर्दी और बलगम दोनों निकालता है और आपको इससे बहुत आराम मिलेगा। नंबर 15, गुनगुना सूप या काढ़ा। हल्का गर्म सूप या घरेलू काढ़ा पिएं। शरीर में गर्मी लाता है और खांसी मिटाता है। ये थे दादी माँ के आजमाए हुए नुस्खे जो खांसी को मिनटों में शांत कर देते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही देसी उपाय आप तक पहुँचते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।